दोस्तों मेरे पास ये मोबाइल आया है 680B हॉट 9 प्ले। तो ये सेट ऑन नहीं हो रहा। कस्टमर का कहना ये है कि शॉप के पास लेकर गया था, सेट तब ऑन था और इसका लॉक खुलवाया है, पैटर्न लगा हुआ था, पैटर्न ख़त्म करने के लिए दिया था और सेट उसने डेड कर दिया। सेट अब ऑन नहीं हो रहा। सेट को हम ऑन भी कर रहे हैं, सेट ऑन नहीं हो रहा और चार्जिंग पे लगाते हैं तो सिर्फ ये लाइट बलती है, सेट ऑन नहीं हो रहा। तो अब मैं आपको फ्लैश करके दिखाऊंगा। पहले इसको हम फ्लैश करके देखेंगे। अगर फ्लैश करने से ये ऑन हो जाता है सेट तो ठीक है, अगर नहीं ऑन होता तो फिर इसको हार्डवेयर करना पड़ेगा। उम्मीद है फ्लैश से ऑन हो जाएगा, क्योंकि उसने लॉक खोलने के लिए दिया था और उसने किसी ऐसे टूल से लॉक खोला है जिससे मोबाइल ऑन नहीं हुआ ये दोबारा। तो ऑन करने की बड़ी कोशिश की, ये नहीं ऑन हुआ। तो आप इसको फ्लैश करके देखते हैं कि सेट ऑन होता है या नहीं है। CM2 पर इसको फ्लैश करेंगे।
ऑन हो रहा है। देखो कितना टाइम लगता है ऑन होने। फ्लैश कर दी है तो टाइम लगेगा ऑन होने में। ये पूरा ऑन होगा यहाँ पे लग जाएगा। दोस्तों ये ऑन हो गया। दोस्तों फ्लैशिंग की है इसकी सक्सेसफुली इंशाल्लाह सेट ऑन हो गया है। बाकी अगर किसी भाई को किसी चीज़ की हेल्प चाहिए हो तो डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सअप नंबर है, तो वहाँ से रब्ता कर लीजिए।